Everyone and welcome back to SK1AKS and we are back again with another video on calculus. And आज हम लोग differentiate करेंगे कुछ inverse trigonometric functions को. तो अभी तक हम लोग elementary functions के derivatives देख रहे थे and ये भी कुछ elementary functions ही हैं. लेकिन the thing is कि इन्हें actual में आप differentiate कर सकते हो without directly resorting to the first principles. Instead हम लोगों ने जो बाकी techniques सीखा है, जैसे हम लोगों ने सीखा है chain rule and product rule, quotient rule, इन techniques को use करके इन्हें हम लोग differentiate कर सकते हैं. तो उस केस में एग्जैक्टली एलिमेंट्री फंक्शंस कैसे हुए, यू मे से दैट दीज आर नॉट एलिमेंट्री फंक्शंस, बट वेल एलिमेंट्री फंक्शंस आर नॉट ओनली दोज फंक्शंस जिन्हें हमें फर्स्ट प्रिंसिपल से डिफरेंशिएट करना पड़ता है. वेल दीज आर दोज फंक्शंस आई वुड पर्सनली क्लासिफाई देम एज, मतलब ये एक गिवन फॉर्म ऑफ फंक्शंस होते हैं विच आर क्विट स्पेशल एंड एलिमेंट्री टू अस इन द सेंस कि मोस्ट अदर फंक्शंस इन फंक्शन से बिल्ड किए जा सकते हैं. सो यू हैव वन function like x cube and you have another as sine inverse of x and you multiply them together and you can as a multiply karke by multiplying various of these functions you can form lots of different functions. Then you can introduce a whole another function, jaise aapne introduce kar diya ek Dirac delta function. So there are obviously cases for that, but this is how these are typically what you call the elementary functions, matlab aise naam de diye gaye mathematics mein. So how exactly are we going to differentiate them? Are we going to use the first principles? Not exactly. Kyun? We'll see shortly. Pehle main normal trigonometric functions ke derivatives yahan pe kuch likh deta hu. It's like jaise hum logon ne sin x ko differentiate kiya and this we did using the first principle. Ye hame kya mila? That was cos x. Cos x ko instead differentiate kiya to hame mil gaya minus sin x. फिर हम लोगों ने डिफरेंशिएट किया tan x को एंड इससे मिल गया sec x tan x, राइट. तो ये तीनों हम लोगों ने डिफरेंशिएट किया. इस लाइक अब क्या मैं डिफरेंशिएट कर सकता हूँ बाकी फंक्शंस लाइक cosec x, sec x एंड cot x? वेल इजली. कैसे? अगर हमें sin x, tan x, cos x का पता है तो इट इज़ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड इंडीड. sin x का इनवर्स क्या होता है? नॉट inverse as in sine inverse x, rather the multiplicative inverse, matlab iska reciprocal, that is cosec x. So ye basically kya ho gaya? D over dx of 1 over sine x. kisi bhi function ke multiplicative inverse ka matlab reciprocal ka jo derivative with respect to the function itself hota hai, it is minus 1 over that function square. It's like this result is so important, मतलब it should just be on the tip of your fingers and it is important not in the sense कि आपको काफ़ी लेंथ तक जाके डिराइव करना पड़ेगा. इस लाइक टेक्स लाइक वॉट 5 seconds टू डिराइव इट, बट फिर भी ऑन द टिप ऑफ योर फिंगर्स होना चाहिए. इस लाइक अगर मेरे पास 1 over f(x) है एंड मुझे इसे f(x) के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, सो इट्स लाइक -1 over f². कैसे? विल जस्ट गो एड विथ चेन रूल एंड डिफरेंशिएटेड लाइक दैट. इनफैक्ट चेन रूल की भी ज़रूरत नहीं है. हाउ मई इवन सेइंग दैट? अगर आपको 1 over x को डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x, तो ये क्या हो जाएगा? दिस लाइक x पावर -1, -1 इधर आए, सो इट इज लाइक -1 टू द पावर x में क्या हो गया? -1, -1, सो -1 over x², राइट. तो f ऑफ x का अगर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है एंड उसे डिफरेंशिएट करना है f ऑफ x के रिस्पेक्ट में, सो इट इज़ -1 over f(x)², राइट. तो ये बेसिकली क्या हो गया? नाउ इसे मैं एग्जैक्टली करूँ क्या? ऑब्वियसली आई कुड गो अहेड एंड यूज द कोशेंट रूल, लेकिन वाई, व्हाट इज़ द नीड फॉर कोशेंट रूल अगर यहाँ पे मैं चेन रूल इंस्टेड यूज़ कर सकता हूँ? व्हाट आई एम रियली गोइंग टू से इज़ द कोशेंट रूल इज़ परफेक्टली वैलिड एंड वुड बी द स्टैंडर्ड अप्रोच. मैंने बेसिकली क्या किया, इसे लिख दिया as d over d sin x of 1 over sin x times d sin x over dx, right? तो बेसिकली मैंने इसे sin x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया, फिर sin x को cos x के रिस्पेक्ट में. 1 over sin x का डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू sin x इज -1 over sin² x. ऑलराइट, विद रिस्पेक्ट टू sin x, इसको sin x के रिस्पेक्ट में, फिर sin x को x के रिस्पेक्ट में, सो दैट इज cos x. तो ये बेसिकली क्या हो गया, राइट, टाइम्स में हो गया cos x. cos x ओवर sin x मैं cot x लिख सकता हूँ, सो इट इज, एंड 1 ओवर sin x बचा, सो वो हो गया cosec x, सो इट इज -cosec x cot x. ये डिफ्रेंशिएट हो गया. वैसे d ओवर dx ऑफ
अगर आप देख लो sec x, तो ये हो गया d over dx of 1 over cos x. डिफ्रेंशिएट कर दो cos x के रिस्पेक्ट में, टाइम्स में मल्टीप्लाई करो cos x का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x. अब ये हो जाएगा cos x के रिस्पेक्ट में माइनस 1 ओवर cos स्क्वायर x, टाइम्स में cos x का हो गया माइनस sin x, तो ये हो गया इक्वल टू sin x ओवर cos स्क्वायर x. sin x ओवर cos x टाइम्स 1 ओवर cos x हो गया, दिस इज tan x टाइम्स sec x. राइट, तो यू हैव डिफ्रेंशिएटेड दैट. वैसे ही जैसे इसका मुझे रिजल्ट पता है, इनफैक्ट ये जो डी ओवर डी एक्स ऑफ टैन एक्स अगर मैंने किया है, सो यहाँ पे sec x tan x मिल रहा है, यहाँ पे sec x tan x मिल रहा है, सो आई एम नॉट क्वाइट श्योर. ये रिजल्ट शुड बी मोर लाइक sec स्क्वायर x, ये रिजल्ट rather sec स्क्वायर x होना चाहिए था. सो मैं यहाँ पे सीधे टेस्ट ही कर लेता हूँ. यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, सीधे क्वेश्चन रूल यूज़ करेंगे. इस लाइक यहाँ पे cos स्क्वायर x हुआ प्लस में साइन स्क्वायर एक्स ओवर में कॉस स्क्वायर एक्स, सो दिस शुड एक्चुअली बी सेक स्क्वायर एक्स. ऑल राइट, सो द डेरिवेटिव एक्स डेरिवेटिव ऑफ टैन एक्स इज सेक स्क्वायर एक्स. तब यहाँ पे अब क्या कर सकते हैं, कॉट एक्स का डेरिवेटिव निकाल सकते हैं. सो इट इज लाइक डी ओवर डी एक्स ऑफ वन ओवर टैन एक्स. अब मैंने क्या किया, ऐसे लिख दिया माइनस वन ओवर टैन स्क्वायर एक्स टाइम्स डेरिवेटिव ऑफ टैन एक्स, तो यहाँ पे हो गया सेक स्क्वायर एक्स. तो माइनस वन ओवर tan square x times sec square x, right? अब what we have to actually do right here is कि minus 1 over tan square x मतलब cot square x, तो ये हो गया minus cot square x का मतलब cos square x over sin square x times में sec square x का मतलब क्या, 1 over cos square x. ये हो गया माइनस वन ओवर साइन स्क्वायर एक्स मतलब माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स. ऑल राइट, सो साइन एक्स का कॉसेक्स होता है, वेर एज कॉसेक एक्स का कॉसेक एक्स कॉट एक्स होते हैं, इट्स लाइक मल्टीप्लीकेटिव इनवर्सेस. कॉसेक्स का माइनस साइन एक्स होते हैं, सेक एक्स का सेक एक्स टैन एक्स होते हैं, टैन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स, कॉट एक्स का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स. तो ये हम लोगों ने ट्रिगनोमेट्रिक फंक्शंस के डेरिवेटिव्स देख लिए, बट द मेन कंटेंट ऑफ द वीडियो इज एज सपोज टू बी इनवर्स ट्रिगनोमेट्रिक फंक्शंस के डेरिवेटिव्स. वो हम लोग एग्जैक्टली कैसे इवैल्यूएट करते हैं, ये तो हम लोगों ने कुछ फर्स्ट प्रिंसिपल से देख लिए ये दोनों केसेस, एंड फिर इसे हम लोगों ने क्वेश्चन रूल से देख लिया, एंड फिर क्वेश्चन रूल से, एंड फिर इन तीनों को कंबाइन करके हम लोगों ने ये सारे निकाल लिए यूजिंग दिस रिजल्ट ऑफ चेन रूल. एंड यहाँ पे चेन रूल हम लोगों ने इम्प्लॉय किया एंड दीज रिजल्ट यूज कर लिया. इनवर्स फंक्शंस आर अ लिटिल मोर कॉम्प्लिकेटेड इन दैट, इन द सेंस कि फर्स्ट प्रिंसिपल्स कैसे हम लोग एग्जैक्टली यूज करें, इट इज़न्ट रियली वेरी वी एबल टू डू दैट. क्यों, क्योंकि मान लो आपके पास है something like x equals sin y, तो आपको पता है y आप कहते हो sin inverse of x. से यहाँ पे obviously इस function को हम लोग limit कर रहे हैं minus pi by 2 से pi by 2 तक, yeah, so that's all a matter of detail. यहाँ पे x sin y के equal है, so y sin inverse of x के equal है, we are getting very much into trigonometry. So yes, you can say कि minus pi by 2 over pi by 2 की range में limited है. All right. Now, when you say y equals sin square x, अगर मैंने x को बढ़ा के x plus delta x कर दिया, all right, then sin inverse x कैसे change होगा? It's like sin inverse at x plus delta x. मैं exactly sin inverse x plus delta x को अभी expand नहीं कर सकता हूँ to something जहाँ पे sin inverse of x individually included होगा. I can't do that yet. मैं obviously इसकी series expansions लिख सकता हूँ, लेकिन इन सीरीज एक्सपेंशंस को लिखने के लिए भी वी हैव टू यूज टेक्निक्स ऑफ कैलकुलस, जो कि अभी तक हम लोगों ने एक्सप्लोर किया नहीं है. तो अभी तो विद आवर करेंट अंडरस्टैंडिंग ऑफ कैलकुलस, जहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा है, इट इज पॉसिबल टू डू दिस. तो मैं सीरीज एक्सपेंशन कर नहीं सकते, इसे कैसे भी साइन एक्स के टर्म्स में एक्सपैंड नहीं कर सकते, या फिर साइन इनवर्स ऑफ एक्स और साइन इनवर्स ऑफ डेल्टा एक्स के इंडिविजुअली टर्म्स में एक्सपैंड नहीं कर सकता. So what exactly am I going to do? Well, I'm going to look at a triangle. Exactly how? पहली चीज़ यहाँ पे देख लेते हैं, ये y है, तो obviously मैंने एक random variable consider किया है. यहाँ पे अब मैं लिख देता हूँ theta. क्यों? Because it is really an angle that is being considered here.
मैं किसी एंगल का ही साइन ले रहा हूँ, एंड जब मैं इसे आज थिएटर लिखूंगा सो आई हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ इट कि एक एंगल ही है, एंड हम एक एंगल को डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करें विद रिस्पेक्ट टू वन ऑफ द साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल. एग्जैक्टली कैसे? मान लो आपके पास यहाँ पे है एक ट्राइंगल एंड अ राइट एंगल ट्राइंगल, बिकॉज दैट इज बेस्ट हाउ ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस आर डिफाइंड, राइट. अगर मैंने लिखा कि थीटा साइन इनवर्स ऑफ एक्स है, मुझे बेसिकली क्या करना है, मुझे देखना है कि व्हाट इज द डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स ऑफ एक्स. ये मुझसे क्वेश्चन पूछा गया विद रिस्पेक्ट टू एक्स. तो आई सेड साइन इनवर्स ऑफ एक्स है, मतलब यहाँ पे एक वेरिएबल है उसका साइन इनवर्स. तो इट शुड रियली बी द केस यहाँ पे कि दिस इज एन एंगल, ऑब्वियसली, क्योंकि साइन इनवर्स ऑफ एनी थिंग लेते हो तो आपको एक एंगल ही एज रिजल्ट मिलता है. क्यों? Because that would mean if say यहाँ पे sin inverse of x मैंने लिख दिया is equal to some variable, मतलब sin of this variable is equal to x. जिस variable का sin आप consider कर रहे हो वो एक angle ही तो है basically, right? तो यहाँ पे मैंने consider कर लिया एक triangle जिसका ये वाला angle is exactly this thing जिसका sin inverse is exactly this thing जिसका हम लोग derivative लेने की कोशिश कर रहे हैं. तो अगर मैंने इस एंगल को बोल दिया थेटा, सो थेटा साइन इनवर्स ऑफ एक्स, तब एक्स मिल गया एक्स एज इक्वल टू साइन थेटा. अगर एक्स साइन थेटा के इक्वल है, मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ दिस इज लाइक एक्स, दिस इज लाइक वन, तो ये ऑब्वियसली हो जाएगा एक्स स्क्वेयर प्लस ए स्क्वेयर के इक्वल. दिस इज मोर लाइक वन. ए हम लोग एक जनरल केस में लिखते हैं, आई शॉर्टली इंट्रोड्यूस यू टू दैट शॉर्टली. द थिंग इज मैंने बेसिकली क्या किया, अगर यहाँ पे ये जो एंगल है थेटा है, तो साइन ऑफ थेटा किसके इक्वल होना चाहिए, दिस ओवर दिस, एंड मुझे पता है ये एक्स के इक्वल है, जिसे अब मैं लिख सकता हूँ एक्स ओवर वन. तो ये इक्विवेलेंट होगा टू अ ट्राइंगल अगर यहाँ पे जिसकी परपेंडिकुलर एक्स है. इनफैक्ट यहाँ पे आई हैव काइंड ऑफ मेस्ड इट अप, इज लाइक not tan that we are considering here. Yeah. So this will basically be equivalent to a triangle jiske perpendicular x hai and jiske hypotenuse 1 hai. Kyunki in that case agar ye perpendicular x and hypotenuse 1 hai, so inka ratio kya ho jayega, x over 1, that is exactly equal to sin theta as stated by this equation jo ki hum logon ne apne original equation se derive kiya tha. सो इट इज़ एग्जैक्टली इक्वल टू दैट. अब मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि यहाँ पे x होगा, यहाँ पे 1 होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा द स्क्वेयर रूट ऑफ हाइपोटेनस स्क्वेयर माइनस परपेंडिकुलर स्क्वेयर, सो दैट इज़ रूट ऑफ 1 माइनस एक्स स्क्वेयर. क्या होगा अगर मेरे पास इनफैक्ट यहाँ पे 1 नहीं बल्कि एक मोर जनरल लेंथ a होगी. इफ़ आई इंस्टेड वर टू राइट हियर a, तब ये यहाँ पे क्लियरली हो जाएगा ए स्क्वेयर, स्क्वेयर रूट ऑफ ए स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर. इस इक्वेशन में क्या चेंजेस होंगे, इस इक्वेशन में ये चेंजेस होंगे कि नाउ एक्स ओवर ए विल बी इक्वल टू साइन थेटा, मतलब साइन इनवर्स एक्स ओवर ए की कंसिडर किए जा रहे हैं. एंड इज दिस अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप? वेल, यू कैन डू परफेक्टली वेल विदाउट इट, लेकिन यहाँ से एक मोर जनरल हमें इक्वेशन मिल सकता है. इन वॉट सेंस? वेल लुक हियर, साइन ऑफ एक्स मैंने डिफ्रेंशिएट किया कॉस एक्स, यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स को मैंने एज एन एनालॉग ऑफ दैट डिफ्रेंशिएट करने की सोचा. Works perfectly well. The thing is, what is exactly happening right here? कि अगर मैंने sin ax को differentiate करने की सोचा, so it will basically be like इसे differentiate करो ax के respect में, all right? फिर ax को differentiate करो x के respect में, which will be 1, तो ये हो गया a cos x. यहाँ पे वैसे ही हो जाएगा minus a sin x, a sec square x, minus a cosec ax cot x. इनफैक्ट sec square x नहीं, sec square ax, साइन ऑफ ax. ऐसे यहाँ पे हम लोग x ओवर a क्यों कंसिडर कर रहे हैं, x ओवर a इसलिए कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि बेसिकली हमें जो कॉरिस्पॉन्डिंग ट्राइंगल मिला है इसके साइड 1 है, एंड इसे मैं जनरलाइज कर सकता हूँ. इसे अगर मैं जनरलाइज करूँगा तो ये क्वेश्चन भी साथ में जनरलाइज हो जाते हैं, एंड वी हैव क्विट द मैथमेटिकल ब्यूटी हियर. सो फॉर दैट रीजन मैंने इसे इंस्टेड ऑफ जस्ट 1 a कंसिडर कर लिया. एंड सो यहाँ पे हमें एक तो यहाँ पे मोर जनरल इक्वेशन मिल जाता है, एंड यहाँ पे एक मोर जनरल ट्राइंगल मिल जाता है जो कि विच माइट सर्व अस क्विट नाइसली इन द फ्यूचर. ऑलराइट, सो दैट इज़ फॉर द सेक ऑफ जनरलिटी हियर. अब मैंने इसे डिफ्रेंशिएट करने की सोचा, हाउ एग्जैक्टली आई एम गोइंग टू डू इट अगेन? वेल,
वी कैन यूज व्हाट इज कॉल्ड द इम्प्लिसिट डिफरेंशिएशन जो कि हम लोगों ने प्रीवियसली देखा. तो ऑब्वियसली टेक दिस इक्वेशन, ये हमें फाइंड करने वेर थिएटर इज डिफाइंड बाय दिस. तो इससे मुझे ये इक्वेशन मिल गया. एंड अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इस इक्वेशन को लेंगे दैट साइन थेटा इज इक्वल टू एक्स ओवर ए एंड दोनों साइड ऑफ द इक्वेशन डिफरेंशिएट कर दो विद रिस्पेक्ट टू एक्स. तो ये इसका डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू एक्सेस, इसका डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू थेटा टाइम्स इसका थेटा का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स. सो इट इज नाउ कॉस थेटा टाइम्स थेटा प्राइम बाय विच आई बेसिकली मीन डी थेटा ओवर डी एक्स, इसका डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्सेस 1 ओवर ए ओनली. ऑल राइट, तब थेटा प्राइम क्या हो गया, 1 ओवर ए टाइम्स 1 ओवर कॉस एक्स. इज थेटा प्राइम नॉट वॉट वी आर ओरिजिनली सीकिंग, हमें साइन इनवर्स ऑफ एक्स ओवर ए ही तो चाहिए. मतलब था थेटा अगर साइन इनवर्स ऑफ एक्स ओवर ए है एंड उसका हमें डेरिवेटिव चाहिए, थेटा प्राइम इज एग्जैक्टली दैट. दिस थिंग इज बेसिकली वॉट वी आर सीकिंग इन द फर्स्ट प्लेस, जो कि हमें क्लियरली इस इक्वेशन में मिल गया थ्रू इम्प्लिसिट डिफरेंशिएशन. 1 ओवर ए यहाँ पे है, 1 ओवर कॉस एक्स हमें फिगर आउट करना है. तो ऑब्वियसली मैंने यहाँ पे इसको यूज करके ये किया, इम्प्लिसिटली डिफरेंशिएट कर दिया. ट्राइंगल का यूज कहाँ से आया, ट्राइंगल का यूज आया कॉस ए को कॉस एक्स को फिगर आउट करने में, कि अगर ये बेसिकली इनफैक्ट इट इज नॉट इवन कॉस एक्स कॉस थीटा, कि अगर ये बेसिकली एक्स ओवर ए साइन थीटा के इक्वल होता है तो कॉस थीटा उस केस में क्या होगा. क्योंकि अगर आपको किसी भी केस में एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ऑफ अ पर्टिकुलर वेरिएबल पता है, ऑफ अ पर्टिकुलर एंगल पता है, तो दूसरा तीसरा एंड सारे आपको मिल सकते हैं. तो ऐसे ही बस आपको क्या करना है, वो ट्राइंगल कॉरस्पॉन्डिंग ट्राइंगल ड्रॉ कर देना एज वी हैव डन इन दिस केस. यहाँ से कॉस एक्स ईजिली मिल जाएगा, कॉस थीटा गेन वट इज इट, कॉस थीटा बेसिकली हो जाएगा दिस थिंग ओवर में दिस थिंग. ऑल राइट, मैं राइट इट हियर, कॉस थीटा हो जाएगा दिस बेस स्क्वेयर रूट ऑफ ए स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर ओवर द हाइपोटेनस दैट इज ए. सिंस 1 ओवर कॉस थीटा कंसिडर किया गया, इट इज नाउ ए ओवर रूट ऑफ ए स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर. ये हो गया 1 ओवर ए टाइम्स ए ओवर रूट ऑफ ए स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर. मतलब द एक्स डेरिवेटिव ऑफ साइन inverse x over a is equal to what, is equal to 1 over square root of a square minus x square. तो ऐसे हम लोगों ने अपना first inverse trigonometric function differentiate कर लिया. So it was really as easy as that. बस हमें ये समझना है कि इसे हम लोग sin inverse of x and sin inverse of delta x के terms में sin inverse of x plus delta x को expand नहीं कर सकते, जिस reason से instead we'll try the approach of implicit differentiation and chain rule, and these are the cases जहाँ पे implicit differentiation mostly काम आते हैं. वैसे हम लोग cos inverse x को भी differentiate कर देते हैं, let me try it here only. तो यहाँ पे ये रिजल्ट मैंने लिख लिया. सो नाउ आई विल अगेन ट्राई टू डिफरेंशिएट कॉस इनवर्स ऑफ एक्स ओवर ए. सो व्हाट इज दिस डेरिवेटिव, तो देखो अब मैंने बेसिकली क्या किया, ये कोई एंगल होगा थीटा, कॉस इनवर्स एक्स ओवर ए हो गया थेटा, मतलब कॉस ऑफ थेटा हो गया एक्स ओवर ए. तो अब मैंने इसका ट्राइंगल बनाया एंड ये कैसा बनेगा, ये बनेगा यहाँ पे हो गया एक राइट एंगल ट्राइंगल, ये एंगल हो गया थेटा. तो सिंस इट इज़ बेसिकली कॉस थेटा, इसका कॉस क्या हो जाएगा, इसका बेस ओवर हाइपोटेनस. तो ऑब्वियसली यहाँ पे दिस ओवर दिस है, मतलब ये हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेनस एक्स ए. तो अगर ये साइड x है ये साइड a है तो ये साइड हो जाएगा द स्क्वेयर रूट ऑफ ए स्क्वेयर माइनस एक्स स्क्वेयर. ऑल राइट, तो ये ट्राइंगल कंप्लीट हो गया. अब क्या करना है, बस इक्वेशन को इम्प्लिसिटली डिफरेंशिएट करना है x थेटा के रिस्पेक्ट में टाइम्स थेटा का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में, हो गया साइन थेटा टाइम्स थेटा प्राइम इक्वल्स ये हो गया 1 ओवर a. x के रिस्पेक्ट में दोनों साइड्स मैंने डिफरेंशिएट कर दिया, थेटा प्राइम इज
1/a (1/sin θ). यहाँ से साइन थेटा क्या हो गया, साइन थेटा हो गया परपेंडिकुलर दिस टर्म ओवर हाइपोटेनस दिस टर्म। तब 1/sin θ शुड बी इसका उल्टा एंड सो इट इज हैपनिंग टू बी इन सो ऑल राइट। यहाँ पे cos थीटा हम लोगों ने डिफरेंशिएट किया तो माइनस में साइन थीटा आ गया, यहाँ पे एक माइनस हो जाएगा। सो अदर देन दैट इट इज लाइक दिस गेट्स इनवर्स, ए से ये कैंसिल, डिनोमिनेटर में वही टर्म जो कि हम लोगों ने वहाँ देखा था, एक्सेप्ट यहाँ पे सिंस हम लोगों ने cos थीटा को इंस्टेड ऑफ साइन थीटा को डिफरेंशिएट किया, एक माइनस भी हमें मिलेगा। सो इट विल बी इंस्टेड ऑफ -1/√a² - x² तो हमें पता चल गया कि द एक्स डेरिवेटिव ऑफ cos इनवर्स स्क्वायर cos इनवर्स x/a इज इक्वल टू -1/√a² - x² वैसे tan इनवर्स x/a को डिफरेंशिएट कर सकते हैं, इज इट इक्वल टू समथिंग लाइक इज इट इक्वल टू साइन इनवर्स x/a ओवर cos इनवर्स x/a, नॉट जनरली, दैट इज नॉट रियली अ जनरल केस एट ऑल। अगर आप चाहते हो कि If you say that the tan of theta is equal to sine of theta over cos of theta, well, yes, that is the general definition. क्या tan inverse of theta sine inverse of theta over cos inverse theta के equal होता है? It's like no, not at all. कुछ केस में हो सकते हैं, आई डोंट नो ऑफ एनी स्पेसिफिक एंगल जिसके लिए ट्रू है, लेकिन और एनी स्पेसिफिक वेरिएबल, लेकिन दैट इजंट ट्रू इन जनरल एट ऑल। कैसे पता? वेल यू कैन ट्राई, फर्स्ट ऑफ ऑल मैथमेटिक्स में वी बेसिकली वर्क ऑन प्रूफ्स, अगर इसका प्रूफ है विल कंसिडर इट, मोस्टली बाय इंट्यूशन थिंग्स हम लोग कंसिडर नहीं करते, इंट्यूशन श्योरली हेल्प्स अ लॉट इन एवरी डोमेन ऑफ लाइफ ऑफकोर्स, लेकिन वेन वी आर ट्राइंग इन मैथमेटिक्स वेन वी आर मेकिंग असर्शंस लाइक दैट वी सर्टनली नीड प्रूफ्स। एंड सो फॉर दैट रीजन यहाँ पे अगर हम लोग ट्राई करते हैं कुछ बेसिक नंबर्स ही ट्राई कर ले, हमें क्विकली पता चलता है tan inverse of theta is not sine inverse theta over cos inverse theta। तो आप सिंपली ऐसे नहीं कर सकते कि आपने क्वेश्चन रूल लगा दिया, इंस्टेड हमने क्या कंसिडर करना पड़ेगा, हम इससे सेपरेटली इसी प्रोसीजर से देखेंगे, दैट इज नॉट इक्वल टू हाउ दिस इज डन। ऑल राइट, सो नेक्स्ट वी आर कंसिडरिंग d/dx ऑफ tan inverse x/a। तो मैंने कहा कि थीटा इज tan इनवर्स ऑफ x/a, मतलब tan ऑफ थीटा इज x/a, इसका बना दिया मैंने कॉरस्पॉन्डिंग ट्राइंगल, यहाँ पे हो गया राइट एंगल ट्राइंगल, ये हो गया एंगल थीटा। अब देखो द tan ऑफ दिस एंगल थीटा शुड बी द परपेंडिकुलर ओवर बेस, परपेंडिकुलर ओवर बेस, यहाँ पे x/a है तो मैं वेरी वेल कह सकता हूँ कि x हो गया परपेंडिकुलर, a हो गया बेस। सो दिस इज x, दिस इज a, तब ये साइड हो गई a² + x² राइट। अब मैंने क्या किया, अब मैंने इसे इस इक्वेशन को कर दिया इम्प्लिसिटली डिफ्रेंशिएट, यहाँ पे हो जाएगा sec² θ एंड थेटा प्राइम इक्वल्स 1/a, तो थेटा प्राइम हो गया sin²θ/a, कैसे, मोर लाइक cos²θ एक्चुअली, क्यों, क्योंकि ये हो गया 1/a, 1/sec²θ, 1/sec²θ होता है cos²θ के इक्वल, सो इट इज cos²θ/a। यहाँ से इस ट्राइंगल से cos थेटा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा the base which is this number right here a over me basically is √a² + x² base over hypotenuse cos²θ consider कर लेंगे तो यहाँ पे हो गया square, यहाँ पे denominator से square root हट गया, so it is what now it is a² over a times में हो गया a² + x² इससे ये एक a cancel, मतलब थीटा प्राइम विच इज लिटरली d θ/dx, मतलब d tan इनवर्स x/a/dx, विच इज वॉट एग्जैक्टली वी आर लुकिंग फॉर एट फर्स्ट। यस, सो दिस इज इट, ये हमें आंसर मिल गया।
तो ये हम लोगों ने तीन ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस डिफरेंशिएट करके दिखा दिया. नाउ फॉलोइंग दिस लाइन ऑफ प्रोसीजर, यू कैन नॉट से कि ऐसे हम लोग चेन रूल लगा देंगे एंड विल ट्राई टू डिराइव द कोसेक इनवर्स एंड सेक इनवर्स. सो आई डोंट थिंक द मेथड रियली वर्क्स लाइक दैट. सो does 1 over cosec inverse of x equal to sine inverse of x? I don't even remember that thing. So I don't even remember that identity, and I really don't know whether it is a true definition or not, kyunki I mostly work with these three only. So if they are equal, to aap basically aise chain rule apply karo jaise hum logon ne previous cases mein kiya tha. Agar nahi equal hai to unhe separately aap differentiate kar sakte ho, jaise hum logon ne ise differentiate kiya hai. So jaise hum logon ne differentiation ke procedures dikhaye, you can try them, and that is how you differentiate inverse trigonometric functions, which is a really fun thing to do. Aise hum log future mein hyperbolic functions, inverse hyperbolic functions bhi dekhenge, and see their connections with trigonometric functions also, and so that is also a very fun thing to do. And one thing ki ye results yaad rakhna bhi kafi useful ho sakte hain aapke liye, kyunki when you will consider integrals of this sort will study later, then you can clearly see ki kaise ye cheezein aapko straight up result de sakti hai. That was all for today's video of mine, and thanks to all of us.